إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج تبصرة وذكرى لكل عبد منيب ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد والنخل باسقات لها طلع نضيد رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون وإخوان لوط وأصحاب الأيكة وقوم تبع كل كذب الرسل فحق وعيد أفعينا بالخلق الأول بل هم في لبس من خلق جديد يا معاشر المسلمين قال سبحانه وتعالى إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغير ما بأنفسهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم إن العزة لله جميعا هو السميع العليم تمام قسم کی تعریفوں کا حقدار صرف اور صرف اللہ وحدہ لا شریک ہے میں تعریف کرتا ہوں اس اللہ کی جس نے ساری کائنات کو چھ ایام میں بنا کر اپنے آپ کو عرش پہ مستوی کیا اور اس اللہ کا عرش ساتو آسمانوں کے اوپر ہے پڑھتا ہوں میں درود اور آپ سب بھی پڑھیں درود اللہ کے آخری نبی آخری رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر جس رحمت للعالمین پر درود پڑھنے کا حکم دیا ہے اللہ رب العالمین نے اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید سامعین آج پہلی مرتبہ ہم اس نرنا متنگی گاؤں میں بدر ڈسٹرکٹ میں اس موتی مسجد میں آئے ہیں اللہ نے خطبہ جمعہ کا موقع اس مسجد میں دیا ہے اللہ کے بندو میں آپ کے سامنے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کلمہ توحید کلمہ طیبہ کے عنوان سے کچھ آیتیں اور کچھ حدیثیں سنانا چاہتا ہوں اللہ کے بندو غور سے خطبہ جمعہ سنیے اور اپنے سروں کو بلند رکھیے گردنوں کو جھکا کر نہ رکھیے بہت غور سے سنیے ایک حدیث پہلے سن لیجئے 1210 نمبر کی حدیث سنن ترمذی نام کی حدیث کی کتاب میں پیارے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم
एक मर्तबा बाजार में आए और आपने फरमाया या माशरत तुज्जार, ऐ तिजारत करने वालों की जमात, ऐ ताजिरो। नबी ने कहा तो जो सहाबा अपनी तिजारत में मसरूफ़ थे वो अपने गर्दनों को उठाना शुरू करे और प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरफ मुतवज्जे हो गए कि प्यारे नबी अब क्या फरमाना चाहते हैं हमसे। तो इस हदीस से सबक ये मिला कि जब रब और रब के रसूल की बात सुनाई जाए तो गर्दनों को झुकाए ना रखो, बल्कि जो है गर्दन झुकाने से नींद में चले जाता है इंसान। मुतवज्जे इस बात की तरफ हो कि अल्लाह की बात, रसूलुल्लाह की बात सुनाई जा रही है, हम पूरी तवज्जो के साथ आँखों को खुले रखकर, कानों को खुले रखकर, पूरे जिस्म और दिमाग और दिल की हाज़िरी के साथ सुने, ताकि खतीब की बातें जो किताब व सुन्नत की दलीलों से हैं वो हमारे दिल में पहुँचे, हमारे दिल में बस जाए, और फिर हम जो मस्जिद में मर्द हजरात सुन रहे हैं और जो औरतें सुन रही हैं वो फिर अपने घरों में जाने के बाद भी अपने घर में भी उसका चर्चा हो, उसके बारे में बात की जाए कि आज के खुतबे में हमको ये सबक मिला अल्लाह के बारे में, आज के खुतबे में हमको ये सबक मिला मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में, आज के खुतबे में हमको सहाबा रज़ी अल्लाह अन्हुम, अहले बैत रज़ी अल्लाह अन्हुम के बारे में ये सबक मिला आज के खुतबे में, ये बात का चर्चा आपके घरों में हो। इसलिए गर्दनों को झुका कर ना बैठिए, आँखों को खुला रखिए, अपने कानों को खुला रखिए और गौर से सुनिए। अल्लाह के बंदो, क़ुरान मजीद में 30 पारे हैं, 114 सूरे हैं, 114 सूरों में एक वर्ड भी मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नहीं है। मुकम्मल क़ुरान अल्लाह का कलाम है, मुकम्मल 30 पारों का क़ुरान मजीद में एक भी वर्ड, एक भी लफ्ज़ मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नहीं है, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा अहले बैत का एक लफ्ज़ भी नहीं है क़ुरान में, क़ुरान में एक लफ्ज़ जिब्रील अलैहिस्सलाम का भी नहीं है, क़ुरान में किसी जिन का एक वर्ड नहीं है। क़ुरान मुकम्मल बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन से लेकर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कुल औज़ु बिरब्बिन नास सूरे तक, यानी सूरे फातिहा से कुल औज़ु बिरब्बिन नास सूरे नास सूरे तक मुकम्मल क़ुरान अल्लाह का कलाम है, अल्लाह ने बोला है, अल्लाह ने क़ुरान को बोला है। क़ुरान में एक लफ्ज़ भी किसी भी मखलूक का नहीं है, क़ुरान अल्लाह की मखलूक नहीं है, क़ुरान अल्लाह की सिफत है, क़ुरान अल्लाह का कलाम है। ठीक है, गौर से सुनिए, मैं आपके सामने इस क़ुरान मजीद में से सूरा नंबर 47 की आयत नंबर 19 सुना रहा हूँ। सूरा नंबर 47 का नाम है सूरे मुहम्मद, हमारे नबी मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम पर यह सूरा रखा है अल्लाह ने, सूरे मुहम्मद। इस सूरे मुहम्मद की आयत नंबर 19 सुना रहा हूँ, गौर से सुनिए। अल्लाह ने कहा फ़अलम अन्नहु ला इलाहा इल्लल्लाह, बहुत अच्छे से जान लो, बहुत अच्छे से जानकारी हासिल कर लो, बहुत अच्छे से समझ लो, फ़अलम बहुत अच्छे से इल्म हासिल कर लो, किस बारे में, अन्नहु ला इलाहा इल्लल्लाह के नहीं है कोई इबादत के लायक सिवाय अल्लाह के। क्या जान लो, बोल रहे अल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह के बारे में अच्छे से जान लो। आज मेरे सामने जितने मुसलमान यहाँ बैठे हैं, इस गांव, इस मुत्तंगी गांव के जितने मुसलमान मेरे सामने बैठे हैं, मैं अगर उनसे पूछूं आपका कलिमा क्या है तो आप में से तमाम कह देंगे और बच्चे भी कह देंगे कि ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह हमारा कलिमा है, हमारा कलिमा तौहीद, हमारा कलिमा तय्यिबा, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, ये आप लोग तमाम कह देंगे। अब इसका तर्जुमा जानते हैं क्या, तो बहुत थोड़े ही लोग होंगे जो तर्जुमा बोलेंगे, और अक्सर लोग तर्जुमा नहीं जानते हैं। जब तर्जुमा नहीं जानेंगे ला इलाहा इल्लल्लाह का, तो फिर बंदा शिर्क करने लगेगा,
तर्जुमा अगर समझ लेंगे ला इलाहा इल्लल्लाह का, सही माना और सही मतलब समझ लेंगे ला इलाहा इल्लल्लाह का, तो शिर्क से बच जाएंगे। तर्जुमा नहीं मालूम है तो शिर्क में रहेंगे जिंदगी पूरी। तो अब आज ला इलाहा इल्लल्लाह का तर्जुमा अच्छे से अपने दिल दिमाग में बिठा लीजिए और जुबान पे जारी रखिए। ला नहीं इलाहा इबादत के लायक इल्ला सिवाय अल्लाह, अल्लाह के। फिर से सुनिए तर्जुमा, नहीं है कोई इबादत के लायक सिवाय अल्लाह के। ला इलाहा एक रुकन हुआ ये कलीमे का, ला इलाहा एक रुकन है ये कलीमे का। मतलब क्या हुआ, नहीं है कोई इबादत के लायक, पहले बोल रहे हैं आप कलीमे का पहला हिस्सा क्या है, ला इलाहा नहीं है कोई इबादत के लायक। इलाह का मतलब क्या है समझते हो, इलाह इलाह का मतलब है जिसकी इबादत की जाती है। इलाह का मतलब क्या है, जिसकी इबादत की जाती है। रमेश लोग किसकी इबादत करते हैं, विष्णु की, शंकर की वगैरह की इबादत करते हैं, करते हैं। जॉन यानी क्रिश्चियन वगैरह लोग किसकी इबादत करते हैं, ईसा अलैहिस्सलाम की, कुछ लोग उनके अम्मी की इबादत करते हैं मरियम अलैहिस्सलाम की, ठीक है। तो इलाह का मतलब क्या है, जिसकी इबादत की जाती है, जिसकी इबादत की जाती है उसको इलाह कहा जाता है, ठीक है। तो आप कलिमे के पहले रुकन में क्या बोल रहे हैं, ला इलाहा नहीं है कोई इबादत के लायक। जब आप कह रहे हैं ला इलाहा नहीं है कोई इबादत के लायक, तो जितने माबूदान बातिल है दुनिया वालों ने, मुसलमानों के अपोजिट में जो धर्म पर जिंदगी गुजारने वाले इंसान या जिन्नात है, वो लोग ने अपने अपने माबूद बना रखे हैं, है या नहीं है, और उनकी इबादत कर रहे हैं, पूजा पाठ जो कर रहे हैं उसको अरबी में इबादत बोलेंगे, उर्दू में इबादत बोलेंगे, ठीक है। तो उनकी इबादत का तरीका भी अलग, और उनका माबूद उन्होंने खुद बना लिए हैं, उनका माबूद उन्होंने खुद अपने हाथों से बना लिए हैं, और वो माइथोलॉजी है, स्क्रिप्टेड स्टोरीज है, वो किसी ने बोल दिए थे वो कहानी, और फिर उस कहानी में उस इंसान को खुदा मान लिया गया, वो मर्द इंसान या वो औरत इंसान को खुदा मान लिया गया और उनकी इबादत की जाने लगी। तो ऐसे तमाम को अरबी में क्या कहा जाता है, इलाह। क्या कहा जाता है, इलाह। तो ला इलाहा जब आप बोल रहे हैं कलीमे का पहला रुकन, ला इलाहा नहीं है कोई इबादत के लायक, तो जितने लोगों की दुनिया वाले इबादतें कर रहे हैं आप उन तमाम का इनकार कर रहे हैं, आप उन तमाम का क्या कर रहे हैं पहले हिस्से में कलीमे के, इनकार कर रहे हैं। किसका इनकार कर रहे हैं, वो माबूदों का इनकार कर रहे हैं जो हकीकी माबूद नहीं है। कौन से माबूद का इनकार कर रहे हैं, जो असली माबूद नहीं है, माबूद बरहक जो नहीं है उनका इनकार आप पहले कर रहे हैं ला इलाहा कहकर। समझ रहे आप, गौर करो मेरी बातों पर और बहुत अच्छे से सुनो और अपने दिल दिमाग में बिठा लो इन बातों को और अपनी जुबान पर जारी रखो इन बातों को। ला इलाहा कलीमे का पहला हिस्सा है, इसका मतलब होता है कि नहीं है कोई भी इबादत के लायक। जितने लोगों की इबादत ये इंसान कर रहे हैं, जितनों को भी माबूद बना रखे हैं, वो तमाम माबूद नहीं है, ठीक है। पहले हिस्से में आप क्या करें, माबूदान बातिला का इनकार कर दिए। अब आगे आप क्या कर रहे हैं, इल्लल्लाह बोल रहे हैं, ला इलाहा पहले बोल दिए, फिर क्या बोल रहे हैं आगे, इल्लल्लाह मगर अल्लाह के। ला इलाहा नहीं है कोई इबादत के लायक, इल्लल्लाह सिवाय अल्लाह के। तो हकीकी माबूद कौन हुआ, सिर्फ अल्लाह, उस अल्लाह ही की इबादत करना है। अल्लाह के कोई माँ बाप नहीं है, अल्लाह की कोई बीवी नहीं है, अल्लाह की कोई औलाद नहीं है,
لم یلد ولم یولد, اللہ کو کسی نے نہیں جنا ہے اور نہ اللہ کو اور نہ اللہ نے کسی کو جنا ہے. اللہ کسی کی اولاد نہیں اور نہ اللہ کی کوئی اولاد ہے. سمجھ میں آ رہا؟ لا الہ, نہیں ہے کوئی عبادت کے لائق, الا اللہ, سوائے اللہ کے. اللہ کے علاوہ کسی کی عبادت نہیں کرنا ہے ہماری موت تک. جن کے گردنیں جھک گئی ہیں پھر کہوں گا کہ اپنے گردنوں کو اٹھا کر رکھیے اور آنکھوں کو کھلا رکھیے, غور سے سنیے. الا اللہ, جب آپ بول رہے ہیں کلمے کا دوسرا حصہ تو آپ اقرار کر رہے ہیں کہ اللہ ہی کو میں اپنا معبود برحق مانتا ہوں. پہلے حصے میں کیا کریں, معبود جو بنا رکھے ہیں لوگوں نے, باطل معبود, معبودان باطلہ, ان کا انکار کرے لا الہ کہہ کر اور الا اللہ کہہ کر اقرار کر رہے اللہ کے معبود برحق ہونے میں. اللہ کے معبود برحق ہونے میں آپ کیا کر رہے ہیں؟ آپ کی زبان سے دل سے اقرار کر رہے ہیں, یہ تسلیم کر رہے ہیں آپ, یہ مان رہے ہیں آپ کہ اللہ کے علاوہ کوئی بھی نہیں ہے عبادت کے لائق. عبادت مطلب کیا؟ عبادت مطلب یہ, اللہ نے پانچ وقت کی فرض نماز ہم پر فرض کیا ہے, لازم پڑھنا ہے ہم مسلمانوں کو, لازم قائم کرنا ہے نماز پانچ وقت کی ہماری موت تک, تو یہ اللہ کی عبادت ہوئی. اگر آپ ہاتھ باندھ کے کھڑے ہوئے ہیں نماز میں قیام کی حالت میں اور ثنا پڑھے, اعوذ باللہ بسم اللہ پڑھے, سورہ فاتحہ پڑھے, پھر بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھے, پھر قل ھو اللہ احد پڑھے, پھر اس کے بعد آپ رکوع میں جا رہے, تو آپ قیام میں کھڑے ہو کر جو کچھ بھی اللہ کے قرآن میں سے چھوٹا چھوٹا سورہ جو بھی یاد ہے وہ پڑھے سورہ فاتحہ کے بعد, تو آپ نے کیا کیے؟ اللہ کی عبادت کی. آپ اللہ کے سامنے ایسا کھڑے ہوئے ہیں اس بات کو دل میں لے کر کہ میں میرے اللہ میرے رب کے سامنے کھڑا ہوں گنہگار جسم کو لے کر, امید کے ساتھ کہ میرا اللہ میرے گناہوں کو بخش دے گا. آپ کیا کریں نماز میں؟ قیام کی حالت میں اللہ کی عبادت کریں. پھر جب آپ رکوع میں جا رہے ہیں تو رکوع بھی عبادت ہے, رکوع کرنا بھی کیا ہے؟ عبادت ہے. تو رکوع عبادت اللہ کی ہے, اللہ کے علاوہ کسی اور کے سامنے آپ نماز میں کھڑے جیسا نہیں کھڑ سکتے. نماز میں جیسا آپ کو کھڑنا ہے ویسا کھڑنا کسی اور کے سامنے نہیں کرنا ہے, آپ کو صرف اللہ کے سامنے کھڑنا ہے. سمجھ رہے؟ نہ کسی شجر, نہ کسی حجر, نہ کسی قبر. سمجھ میں آ رہا؟ ٹھیک. اس کے بعد اب جب رکوع میں جا رہے تو رکوع کس کا حق ہے؟ اللہ کا. عبادت ہے نا, ہم اللہ کے غلام, ہم اللہ کے بندے, جب رکوع کر رہے تو رکوع کرنا عبادت ہوا. تو رکوع جب عبادت ہے تو وہ کس کے لیے کرنا ہے رکوع؟ صرف اللہ کے لیے. لیکن جو دوسرے انسان جو معبودان باطلہ بنا رکھے ہیں وہ لوگ کہاں کہاں رکوع کر رہے ہیں, کر رہے نہیں کر رہے, اپنے اپنے آستھانے یا پھر جو کچھ بھی ان کے عبادت گاہ بنا رکھے ہیں وہاں رکوع کر رہے نہیں کر رہے. رکوع کرنا کس کے لیے ہے؟ صرف ہم اللہ کے لیے. لیکن دوسرے لوگ کیا کچھ کر رہے ہیں, رکوع کہاں کہاں کر رہے ہیں. اللہ کے علاوہ کسی اور کو رکوع کرنا جائز نہیں ہے. جب آپ بول رہے ہیں لا الہ الا اللہ, نہیں ہے کوئی عبادت کے لائق سوائے اللہ کے, تو عبادت کی جتنی قسمیں ہیں وہ کس کے لیے کرنا ہے؟ صرف اللہ کے لیے, صرف اللہ کے لیے. ٹھیک. اب رکوع سے جب آپ اٹھے پھر جا رہے ہیں اب سجدے میں, تو سجدہ کس کے لیے کرنا ہے؟ اللہ کے لیے. قرآن میں اللہ نے کہا لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا للہ الذی خلقہن ان کنتم ایاہ تعبدون. لا تسجدوا, نہ سجدہ کرو, للشمس ولا للقمر, سورج کو سجدہ نہ کرو, چاند کو سجدہ نہ کرو, واسجدوا للہ الذی خلقہن, بلکہ سجدہ کرو اللہ کے لیے جس اللہ نے اس سورج اور چاند کو بھی پیدا کیا ہے, جس اللہ نے اس سورج اور چاند کو بنایا ہے. سمجھ میں آ رہا؟ تو کس کو سجدہ کرنا ہے؟ اللہ کو سجدہ کرنا ہے. کیا کسی انسان کو سجدہ کر سکتے ہیں؟ کیا کسی زندے انسان کو سجدہ کر سکتے ہیں؟ نہیں کر سکتے. کیا کسی انسان کا انتقال ہو جانے کے بعد ان کو سجدہ کر سکتے ہیں؟ کر سکتے ہیں؟ نہیں کر سکتے. نماز ہم پڑھ رہے ہیں, نماز میں رکوع ہے یا نہیں ہے؟ ہے. نماز میں سجدہ ہے یا نہیں ہے؟ لیکن جنازے کی نماز میں نہ رکوع ہے نہ سجدہ ہے. جنازے کی نماز میں نہ رکوع ہے نہ سجدہ ہے. کیا سبق دے رہے ہمارے اللہ ہمارے رسول اللہ؟ سبق یہ دے رہے ہیں کہ جب
इंसान का इंतकाल हो गया, चाहे वो आपके गांव के वली अल्लाह जैसे इंसान थे होंगे, लेकिन उनका जनाजा जब डोले में सामने रखा हुआ है, अब उनकी जनाजे की नमाज पढ़ रहे, तो क्या जनाजे की नमाज में जो डोला सामने रखा गया, जनाजा सामने रखा गया, वो जनाजे की नमाज में आप रुकू कर रहे हैं क्या? नहीं कर रहे। सजदा कर रहे हैं क्या? नहीं कर रहे। तो सबक क्या मिला कि जनाजा सामने रखा हुआ है, जिस्म उस मय्यित का सामने रखा हुआ है आपके, और आप जनाजे की नमाज पढ़ रहे, लेकिन उसमें ना रुकू करना है ना सजदा करना है। तो क्या अब उस इंसान का जिस्म कब्र के अंदर दफनाने के बाद उस कब्र को सजदा कर सकते हैं क्या? उस कब्र को रुकू कर सकते हैं क्या? नहीं कर सकते। तो रुकू करना किसके लिए है? सिर्फ सजदा करना किसके लिए है? सिर्फ अल्लाह के लिए। अल्लाह ने कहा ला तस्जुदू, ना सजदा करो, लिशम्सी वला लिलकमर, ना चांद को, ना सूरज को सजदा करो, ना चांद को सजदा करो। वस्जुदू लिल्लाहिल्लज़ी खलक़हुन्न इन कुंतुम इय्याहु तअबुदून, मगर अगर सजदा करना चाहते हो तो करो उस अल्लाह के लिए सजदा जिसने इस सूरज और चांद को बनाया है। अगर तुम इबादत करना चाहते हो तो सिर्फ किसके लिए करो? सिर्फ अल्लाह के लिए, अल्लाह के बंदो। ये हो गया नमाज वाले अरकान, यानी नमाज में खड़े होकर जो पढ़ना है सूरह फातिहा के बाद सूरह वगैरह, फिर रुकू में अल्लाह की जो है बड़ाई बयान करना है सुबहान रब्बिल अज़ीम, तो क़ियाम अल्लाह के लिए हुआ, रुकू अल्लाह के लिए हुआ, फिर सजदा सुबहान रब्बिल आला सजदे में पढ़ रहे, तो वो किसके लिए हुआ? अल्लाह के लिए। तो नमाज मुकम्मल एक इबादत है ना, तो नमाज किसके लिए? सिर्फ अल्लाह के लिए। ठीक है, नमाज के बाद का जो फर्ज काम है, अब अगले 25 दिन बाद इंशाअल्लाह रमज़ानुल मुबारक शुरू होगा, 1442 हिजरी चल रहा है, ठीक है, ये 1442 हिजरी का रमज़ान अगले 24-25 दिन बाद शुरू होगा इंशाअल्लाह। तो पूरे महीने के रोजे रखना फर्ज है या नहीं है? तो रोजा रखना किसके लिए है? सिर्फ और सिर्फ अल्लाह के लिए। रोजा रखना इबादत है या नहीं? रोजा रखना इबादत है। सुबह काज़िब में हम सहरी करते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, और फिर फजर पढ़ने के बाद हम जो है अल्लाह रब्बुल आलमीन के इस ज़मीन में मुआश के लिए निकल जाते हैं, और फिर जब सूरज डूबता है मगरिब के वक्त, तब हम अपने मुंह में खजूर और पानी डालते हैं। दिन भर हम हलाल खाने से और हलाल पीने से भी अपने आप को रोके थे, हलाल खाने और हलाल पीने से भी अपने आप को रोके थे। किस लिए रोके थे? कि हमारे रब ने हम पर ये रमज़ान के पूरे महीने का रोज़ा रखना फ़र्ज किया है, तो हमें दिन भर कुछ भी हलाल भी नहीं खाना है, कुछ भी हलाल भी नहीं पीना है। हराम से तो वैसे ही बचना है, हमारी पूरी ज़िंदगी में हराम से बचना है, ना हराम खाना है ना हराम पीना है, लेकिन रमज़ान के महीने में रोज़े की हालत में जो चीज़ हमारे को सादे दिनों में यानी 11 महीनों में हलाल खाना हलाल पीना दिन के टाइम पे भी जायज़ है, लेकिन रमज़ान के पूरे महीने में सुबह सहरी करने के बाद से मगरिब में इफ्तार करने तक दरमियान के दिन में हमको कुछ भी खाना नहीं हलाल चीज़, कुछ भी पीना नहीं हलाल चीज़, सही है? तो ये रोज़ा किसके लिए हुआ? सिर्फ अल्लाह के लिए हुआ। तो रोज़ा रखना इबादत हुआ या नहीं हुआ? रोज़ा रखना इबादत हुआ। लेकिन कुछ ऐसे लोग हैं जिनको औलाद नहीं मिल रही है, तो वो लोग 16 सैयदों के नाम का रोज़ा रख रहे, तो क्या हो जा रहा है? वो शिर्क हो रहा है। रोज़ा रखना किसके लिए है? सिर्फ अल्लाह के लिए। इबादत है रोज़ा रखना, तो इबादत जब बोल रहे हैं आप ला इलाहा इल्लल्लाह, नहीं है कोई इबादत के लायक सिवाय अल्लाह के, तो करना क्या है हमको? हमको अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए ही इबादत करना है, तो रोज़ा रखना भी अल्लाह की इबादत हुई। रखेंगे इंशाल्लाह पूरे महीने का रमज़ान का रोज़ा, ऐसा नहीं बोलेंगे कि समर सीज़न में जो है रमज़ान का महीना आ रहा और जो है हमको खेतों में काम रहेगा, हमारे गांव में हमको बहुत सारी मशक्क़तें रहती तो रोज़ा नहीं रख पाते, ऐसा नहीं बहाने चलेंगे। आप पर फ़र्ज़ किया है अल्लाह ने, कुतिबा अलैकुम अस्सियाम कमा कुतिबा अलल लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून, रब ने कहा, तो रब ने यहाँ पर कहा या अय्युहल्लज़ीना आमनू, आए वो लोगों जो ईमान लाए हो, तुम पर रोज़े रखना रमज़ान के पूरे महीने के लिख दिया गया है, फ़र्ज कर दिया गया है, जैसा पहले की कौमों पर भी फ़र्ज किया गया था ताकि तुम तकवा हासिल करो। तो रोज़ा रखना किसके लिए है? सिर्फ अल्लाह के लिए। तो हम रमज़ान के पूरे महीने के रोज़े रखेंगे इंशाअल्लाह, ताकि किसकी इबादत किए जैसा हो? अल्लाह की। और अल्लाह की इबादत से क्या मिलेगी मौत के बाद? इंशाअल्लाह जन्नत। आगे बात दूसरे खुतबे में आएगी। मैं अल्लाह से दुआ करता हूँ अल्लाह हम मुसलमानों को कुरान और हदीस पढ़ने की तौफीक दे, कुरान और हदीस का तर्जुमा और सही तफसीर पढ़ने की तौफीक दे, कुरान और हदीस को औलिया अल्लाह सलफ़ सालेहीन मुहद्दिसीन मुफस्सिरीन के मुताबिक समझकर अमल करने की तौफीक दे हमारी मौत तक, आमीन।
الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى وبعد اللهم صل وسلم على نبينا محمد اے نرنا متنگی گاؤں کے مسلمانوں اس گاؤں میں انٹر ہونے سے لے کر یہاں مسجد میں آنے تک ٹھنڈا گاؤں محسوس ہوا مجھے الحمدللہ آپ لوگوں کے پاس جھاڑ ہی جھاڑ ہے یہ نعمتیں ہیں دیکھو مسجد بھی بغیر ایسی کے الحمدللہ ٹھنڈی ہے الحمدللہ تو اللہ رب العالمین کا فضل و کرم ہے میں مکے میں تھا 52 ڈگری بھی ہو جاتا ہے وہاں پر مطلب گرمی جو ہے 52 ڈگریز بھی چلے جاتی ہے اور وہاں پر لوگ روزہ رکھتے ہیں روزہ نہیں چھوڑتے ہیں رمضان کے فرض روزے سبحان اللہ تو اللہ کے بندو آپ لوگوں کا دیکھو اللہ کا فضل ہے نا یہ ہریالی پوری الحمدللہ یہ ٹھنڈا ٹھنڈا گاؤں الحمدللہ اللہ رب العالمین کا فضل و کرم سمجھو نماز پابندی سے ادا کرتے ہوئے رمضان کے روزے رکھو ایک بھی روزہ نہ چھوڑو ایک بھی روزہ نہ چھوڑو اللہ سے ڈرتے ہوئے رکھو اب عبادت کی یہ دو قسمیں میں نے جو بتایا نماز اور روزہ تیسری قسم ایک اور ہے زکوٰۃ فرض سال میں ایک بار جو نکالنا ہے ہماری مال پر وہ بھی اللہ کی عبادت ہے اللہ رب العالمین کی عبادت ہے اللہ کی رضا کے لیے زکوٰۃ دینا اللہ کی رضا کے لیے زکوٰۃ دینا آپ لوگوں کے پاس کھیتیاں ہیں الحمدللہ غلہ نکلتا ہے اس کی زکوٰۃ ہے وہ زکوٰۃ نکالنا سال میں ایک بار فرض ہے اور جو آمدنی ہو رہی جو جمع ہو رہا ہے وہ ایک سال ہو گیا جمع ہو کر تو اس پر جو ہے 2.5% جو زکوٰۃ آپ کو نکالنا ہے ٹھیک ہے 7.5 تولہ سونا اگر ہے 52 تولے چاندی اگر ہے اور اس پر ایک سال گزر چکا یا اس سے بڑھ کر ہے 7.5 تولے سونے سے بڑھ کر ہے 52 تولے چاندی سے بڑھ کر ہے تو پھر وہاں پر آپ کو جو ہے زکوٰۃ فرض ہر سال نکالنا ضروری ہے کس کو راضی کرنے کے لیے صرف ہمارے اللہ کو راضی کرنے کے لیے وہ اللہ جو ہم کو بارش کے ذریعے سے پانی دے رہا ہے ہمارے کھیتوں کے لیے اور ہماری دنیاوی زندگی کے ضروریات کو پورا کرنے کے لیے وہ اللہ جو ہوائیں چلا رہا ہے جس کے ذریعے سے ہم سانسیں لے رہے اور ہم زندہ ہے اس اللہ کا شکر ادا کرنے کے لیے ہم کو بہت سارے ذکر و اذکار تو کرتے رہنا ہے اللہ کا شکریہ ادا کرتے رہنا ہے لیکن جو فرض چیزیں ہم پر ہے جو فرض اعمال ہم پر ہمارے اللہ نے کیا ہے وہ فرض کو پہلے ادا کرنا ہے اللہ کے بندو اللہ اس گاؤں کے تمام مسلمانوں پر رحمت برکت نازل کرے آمین اس گاؤں کے مسلمانوں کو اللہ اگر کچھ بیماری دیا ہے تو اللہ اس بیماری کو جڑ سے ختم کرے آمین اس گاؤں کے مسلمانوں پر اللہ خاص رحمت خاص برکت نازل کرے تاکہ گاؤں کے مسلمان توحید اور سنت کی تعلیمات نبی اور صحابہ کی محبت میں سیکھ کر توحید و سنت کے عقیدے اور اعمال والے بن جائیں آمین اللہ کے بندو فرض زکوٰۃ کے علاوہ نفلی صدقہ بھی دیتے رہیے نفلی صدقہ دینے سے کیا ہوگا سال میں ایک بار فرض زکوٰۃ دے دیے اگر آپ ان 11 مہینوں میں جو جس مہینے میں فرض زکوٰۃ دینا تھا دے دیے اس کے بعد کے 11 مہینوں میں آپ نفلی صدقات بھی اگر دیتے رہیں گے آپ کی استطاعت کے مطابق کسی مجبور کی مجبوری دیکھ رہے اور اس کو اللہ کی رضا کے لیے کچھ صدقہ دے رہے ہیں پیسوں کی شکل میں اور جو بھی تو آپ کے مال میں کمی نہیں کر رہے ہیں آپ کے مال میں سے نفلی صدقہ نکال رہے ہیں اللہ اس کا بہت زیادہ بڑا چڑھا کر واپس لوٹائے گا آپ کو کس کی رضا کے لیے دے رہے آپ نفلی صدقہ اللہ کی رضا کے لیے اللہ کی عبادت کرنا ہوا اللہ کے حکم پر عمل کرنا ہوا نا اللہ کے حکم پر عمل کرنا اللہ کی رضا کے لیے صدقہ دینا اللہ کی عبادت کرنا ہوا تو کیا کرنا ہے اللہ کی عبادت کے لیے صدقہ اگر دیں گے تو کیا ہوگا مال میں اضافہ ہوگا مال میں اضافہ ہوگا اللہ کے بندو اللہ کی عبادت کا مطلب سمجھو جب آپ کہہ رہے ہو لا الہ الا اللہ نہیں ہے کوئی عبادت کے لائق سوائے اللہ کے تو عبادات کی جتنی قسمیں ہیں وہ کس کے لیے ہو خالص صرف اللہ کے لیے میں نے نماز کے بارے میں مختصر سنایا آپ کو میں نے روزہ رمضان کا جو فرض ہے اس کے بارے میں مختصر سمجھایا میں نے زکوٰۃ جو فرض ہے سال میں ایک بار اس کے بارے میں مختصر سمجھایا جو نفلی صدقات 11 مہینے 12 مہینے میں کبھی بھی دے سکتے اس کے بارے میں مختصر سمجھایا یہ سب اللہ کی عبادات ہوئی اللہ کے لیے کرنا یہ سب اللہ کی عبادات میں داخل ہے اللہ کے لیے عبادت کر رہے اب جس کے پاس پیسہ ہے ماشاء اللہ تبارک اللہ مکہ جا سکتے ہیں وہ لوگ تو عمرہ کے لیے چلے گئے عمرہ کس کے لیے ہیں اللہ کے لیے ہیں اللہ کے لیے عمرہ کرنا ہے لوگوں کے دکھانے کے لیے نہیں کہ ہم عمرہ کو گئے تھے اور وہاں جا کر سیلفیاں لے رہے ایسا نہیں کیا کس کے لیے کرنا ہے عمرہ اللہ کے لیے
अतिम्मुल हज वल उम्रा लिल्लाह, तमाम करो हज और उम्रा किसके लिए, लिल्लाह अल्लाह ने कहा अल्लाह के लिए। तो अगर आपके पास अल्लाह ने माल दे रखा है तो साल में एक मरतबा हज आता है और बरस के 12 महीने जो है उम्रा के लिए दरवाजे बैतुल्लाह के खुले हैं, और हुकूमत सऊदी के मुताबिक तो 8 महीने उम्रा वीज़ा खुला ही रहता है, 8 या 9 महीने, तो आप जा सकते हैं। उम्रा अल्लाह के लिए करना है, उम्रा करेंगे माल में इजाफा होगा, हज करेंगे माल में इजाफा होगा, क्योंकि उम्रा और हज के लिए माल खर्च कर रहे हैं आप वहां तक जाने के लिए। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ही आपको माल दे रहा है आपकी मेहनत से, आप जो कुछ भी जॉब कर रहे हैं, जो कुछ भी बिजनेस कर रहे हैं, या जो कुछ भी आप खेती बाड़ी कर रहे हैं, अल्लाह ही दे रहा है। उस अल्लाह के दिए हुए माल में से अगर आप उम्रा और हज करने जा रहे हैं तो अल्लाह रब्बुल आलमीन आपको बढ़ाकर वापस ज्यादा से ज्यादा देगा। अल्लाह अल्लाह के बंदो, एक बार जिंदगी में हज फर्ज है, अल्लाह के बंदो एक बार जिंदगी में जो हज है वो कर लो, फर्ज हज एक मरतबा का है, अगर कर लेते हैं आपके पास माल है तो आपने अल्लाह का वो हक भी अदा कर दिए जो आप पर अल्लाह ने रखा था, अल्लाह का हक अदा करना फर्ज किया था। माल रखने के बावजूद हज को नहीं जा रहे तो बड़े गुनहगार हो रहे अल्लाह के बंदो, समझ लो। माल अगर है तो हज को जाकर आओ, अल्लाह का हक अदा कर दो। ऐसा ना देखो कि भाई 3.5 लाख रुपए या 4 लाख रुपए खर्च होंगे तो कहां से लाऊं, अल्लाह का दिया हुआ है तो जाके आओ, अल्लाह वो 3.5 लाख की जगह 35 लाख वापस दे देगा कि आप रब की रजा हासिल करने के लिए हज को गए थे। सुभान अल्लाह, समझ रहे अल्लाह के बंदो। तो अल्लाह के इबादत के जितनी किस्में हैं सिर्फ अल्लाह के लिए होना चाहिए, अल्लाह के अलावा किसी और की इबादत नहीं करना है। अल्लाह के अलावा किसी और की इबादत करेंगे तो शिर्क हो जाएगा। मैं आपके सामने अय्यूब अलैहिस्सलाम का एक वाक्या रखता हूँ। सूरे अंबिया में सूरा नंबर 21 में ये नबियों के बारे में अल्लाह ने कुछ वाक़यात बयान किया। वक्त कम है, खुतबे जुमा का वक्त कम होता है, मैं आपको मुख्तसर में सुनाऊंगा। अय्यूब अलैहिस्सलाम ने कहा, व अय्यूब इज़नादा रब्बहु अन्नी मस्सनी दुर व अंत अरहमुर राहिमीन फस्तजबना लहु फकशफना मा बिही मिन दुर व आतैनाहु अहला व मिस्लहुम माहुम रहमतन मिन इंदिना व ज़िक्रा लिल आबिदीन। अल्लाह ने कहा कि अय्यूब उनके नबी यानी अल्लाह के नबी अय्यूब अलैहिस्सलाम, हमारे बंदे अय्यूब ने हमसे कहा था कि मुझे एक बीमारी ने छू लिया है और मैं बहुत तकलीफ़ में हूँ, और सबसे ज़्यादा रहम करने वाले तो आप हैं अल्लाह। तो अल्लाह ने अय्यूब अलैहिस्सलाम को शिफा दिए। अय्यूब अलैहिस्सलाम कौन? नबी। नबी का मुकाम वलियों से बड़ा होता है, नबी का मुकाम वलियों से बड़ा होता है। अय्यूब अलैहिस्सलाम नबी होकर शिफा किससे मांगे? अल्लाह से मांगे। तो हम अल्लाह के गुलामों को शिफा किससे मांगना चाहिए? सिर्फ अल्लाह से मांगना चाहिए। हमारे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिसके हम उम्मती हैं, हम गुनहगार उम्मती, हमारे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, हम देखना सही बुखारी की हदीस, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस 5742 नंबर पर हदीस है सही बुखारी नाम की हदीस की किताब में, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह से शिफा मांगे। अल्लाह के नबी कहते हैं, अल्लाहुम्मा ऐ मेरे अल्लाह, रब्बन नास ऐ इंसानों के रब, अधी बिल बस मेरी तकलीफ़ को दूर कर दीजिए या इस तकलीफ़ को दूर कर दीजिए, वशफ़ी और मुझे शिफा दीजिए, अंतशाफ़ी आप ही शिफा देने वाले हैं, ला शिफा कहीं शिफा नहीं है, इल्ला शिफा उका सिवाय आपकी शिफा के, शिफा अन ला युगादिरु सकामा ऐसी शिफा दीजिए कि बीमारी जड़ से ख़त्म हो जाए। हमारे नबी मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शिफा किससे मांगे? अल्लाह से मांगे। और हमारे नबी सिखा दिए, इज़स्तअनता फस्तईन बिल्लाह व इज़ा सअलता फसअलिल्लाह, जब कभी मदद मांगना हो तो अल्लाह से मदद मांगो, जब कभी कुछ सवाल करना हो तो अल्लाह से सवाल करो। किसके तालीमात है ये? हमारे मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात है। तो हमारे नबी की सच्ची मोहब्बत में अगर हम हैं तो सच्ची मोहब्बत का मतलब यह है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात पर अमल करना। नबी की तालीमात पर अमल करने वाला ही सच्ची मोहब्बत वाला है। समझ में आ गया अल्लाह के बंदो? ठीक है अल्लाह के बंदो, मसाइल जिंदगी में आते हैं बहुत ज्यादा तकलीफों में आते हैं। एक नबी का और वाकया सुनाता हूं। यूनुस अलैहिस्सलाम अपनी बस्ती वालों से जो कुछ भी बोलना था बोलकर निकल गए, कश्ती में सवार हो गए, लंबा वाकया है। फिर जब वो कश्ती से समंदर में जो है गिरा दिए गए तो फिर एक मछली आई अल्लाह के हुक्म से, वेल मछली, बहुत बड़ी होती है वेल, वेल मछली ने यूनुस अलैहिस्सलाम को उन अंदर ले लिया, निगल लिया। लेकिन अल्लाह ने यूनुस अलैहिस्सलाम को वेल मछली में अंदर जिंदा रखे। यूनुस अलैहिस्सलाम समंदर के अंधेरे में, मछली के पेट के अंधेरे में है और क्या बोल रहे हैं? ला इलाहा इल्ला अंत सुभानका इन्नी कुंतु मिनज़्ज़ालिमीन। क्या क्या उन्वान है मेरे खुतबे का?
ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह कलीमे तौहीद को समझो, कलीमे तैयबा को समझो, तो ये ला इलाहा इल्लल्लाह इस कलीमे में भी है। गौर करो, ला इलाहा इल्ला अंता सुभानका इन्नी कुंतु मिनज़ ज़ालिमीन। कहां से बोल रहे हैं यूनुस अलैहि सलाम ये बात, ये दुआ मछली के पेट में से बोल रहे हैं और अल्लाह को बोल रहे हैं ला इलाहा इल्ला अंता, नहीं है कोई इबादत के लायक सिवाय आपके, सुभानका आप पाक है, इन्नी कुंतु मिनज़ ज़ालिमीन मैं तो जुल्म करने वालों में से था। ये दुआ पढ़े यूनुस अलैहि सलाम, अल्लाह से बोले, अल्लाह ने मछली को हुक्म दिया और मछली समंदर के अंदर से निकली और आके समंदर के किनारे उनको उगल कर चले गई। तो मुसीबत में जब बंदा फंस रहा है, कितनी भी बड़ी मुसीबत हो, किसको पुकारना है? सिर्फ अल्लाह रब्बुल आलमीन को याद करना है हर मुसीबत में। या अल्लाह, आपके नबियों ने, आपके रसूलों ने आपको पुकारा और आपने उनकी मदद किए, हम आपके आखिरी नबी के उम्मती हैं अल्लाह, हम आपके गुलाम हैं अल्लाह, हमारी फला मुसीबत है अल्लाह, हमारी मुसीबत आपसे छुपी हुई नहीं है अल्लाह, हमारी मुसीबत को आप हमसे ज्यादा जानते हैं अल्लाह, हमारी इस मुसीबत को दूर कर दो और हम पर रहम करो, हम पर करम करो, हमारी मदद करो, हम पर बरकत नाजिल करो, या अल्लाह हमको मुसीबतों से, बीमारियों से निकाल दो, या अल्लाह हमको अल्लाह से मांगते रहना, अल्लाह से बोलते रहना है, बोलेंगे इंशाअल्लाह अल्लाह से ही। अल्लाह के बंदो, आखिर में ये कहूं कि ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह पूरा जो हमारा ये कलिमे तैयबा, कलिमे तौहीद जो है, ये मुहम्मदुर रसूलुल्लाह जो दूसरा हिस्सा है कलिमे का, ला इलाहा इल्लल्लाह कह दिए, नहीं है कोई इबादत के लायक सिवाय अल्लाह के, तो इबादत के जितनी किस्में हैं वो किसके लिए करना है? सिर्फ अल्लाह के लिए। अब आगे का हिस्सा कलिमे तौहीद का क्या है? मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, मुहम्मद रसूल है अल्लाह के, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुहम्मद रसूल है अल्लाह के, तो हम ये इकरार कर रहे हैं कि मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के नबी और रसूल है, अल्लाह के नबी और रसूल हैं और आखिरी नबी और आखिरी रसूल है। मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस जमीन से जाकर 1431 साल हो गए, 1442 हिजरी चल रहा है, 11 हिजरी में मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रूह मलकुल मौत लेकर अल्लाह की जन्नत में चले गए। समझ में आ रहा? हिजरत के 11वें साल, तीसरा महीना रबीउल अव्वल का, 12 तारीख को पीर के दिन इशराक की नमाज के वक्त मलकुल मौत ने मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म से मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रूह मुबारक को निकाले और सातवें आसमान के ऊपर अल्लाह के अर्श के नीचे एक जन्नत की मंजिल में रख दिए। यह हमारा ईमान है, हमारे नबी की रूह अल्लाह के जन्नत की एक मंजिल में है, हमारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिस्म अतहर मदीना की हुजरे आयशा वाली उस कब्र में है। समझ में आ रहा अल्लाह के बंदो? तो मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में ईमान रखना कि मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के आखिरी नबी आखिरी रसूल है और मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात पर अमल करने को हुक्म दिया हमारे अल्लाह ने, मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कुरान नाजिल किया अल्लाह ने, कुरान में नमाज कायम करो अल्लाह ने हुक्म दिया, रोजा रखो अल्लाह ने हुक्म दिया, लेकिन तरीका कहाँ मिलेगा? नमाज कैसे पढ़ना, तरीका कौन सिखाए? हमारे नबी मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तरीका सिखाए। वो तरीका कहाँ लिखा हुआ है? वो तरीका सही बुखारी नाम की हदीस की किताब में है, सही मुस्लिम नाम की हदीस की किताब में है, सुनन तिरमिजी नाम की हदीस की किताब में है, सुनन अबू दाऊद नाम की हदीस की किताब में है, सुनन इब्ने माजा नाम की हदीस की किताब में है, सुनन नसाई नाम की हदीस की किताब में है, और भी बहुत सारी हदीस की किताबों में इबादत का तरीका है, आमाल करने का तरीका हमारे प्यारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिखाए ना। तो प्यारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो आमाल करके गए, जो आमाल सिखाए अपने सहाबा को, अपने घर वालों को, वो आमाल नबी कहाँ लिखे हुए हैं? हदीसों की किताबों में हैं। तो हमें कुरान का तर्जुमा पढ़ना है, कुरान अल्लाह का कलाम है, हदीस रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातें हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आमाल है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस आमाल को जायज़ करार दिए वो लिखा हुआ है हदीसों की किताब में। लिहाजा हम कुरान से सच्ची मोहब्बत करना, हदीस रसूल से सच्ची मोहब्बत करना, जैसा अल्लाह से सच्ची मोहब्बत करना है तो अल्लाह के कलाम कुरान मजीद से सच्ची मोहब्बत करना है, जैसा मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सच्ची मोहब्बत करना है तो मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात सही हदीसों से हमें सच्ची मोहब्बत करना है, तब तो हम सच्चे मुसलमान बन सकते हैं। और मोहब्बत मतलब सिर्फ मोहब्बत जुबानी नहीं करना है, मोहब्बत बोल रहे हैं तो अमल भी करना है, मोहब्बत सिर्फ बोलते रहेंगे तो नहीं चलने वाला, जन्नत सिर्फ आप बोलेंगे कि मैं अल्लाह से मोहब्बत करता हूं, मैं रसूलुल्लाह से मोहब्बत करता हूं, मेरा कलिमा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह है, बस बोलेंगे
तो नहीं चलने वाला है। सिर्फ आपको आमाल भी करना है जो प्यारे नबी सिखा कर गए हैं। पांच वक्त की नमाज की पाबंदी करना है, जैसा आज जुमा के लिए मस्जिद भर दी है ना, पांच वक्त की नमाजों की पाबंदी करो। रब से बरकत चाहिए तो, रब से सलामती चाहिए तो, रब से रहमत चाहिए तो, रब से शिफा चाहिए तो, रब से औलाद चाहिए तो, रब से दुनियावी कामयाबी चाहिए तो, रब से आखिरत की कामयाबी चाहिए तो, रब के लिए इबादतें करना है अल्लाह के बंदो नबी के तरीके पर। जब मोहम्मद रसूलुल्लाह कलिमे का दूसरा हिस्सा बोल रहे ना, तो नबी क्या क्या सिखा कर गए वो सीखना है। तो करना क्या है? नहीं मौलाना साहब, हमको जो है अम्मी अब्बा ने कुरान नहीं पढ़ा है बचपन में, अब पढ़ना नहीं जानते, हदीस नहीं पढ़ा है, हम पढ़ना नहीं जानते, तो क्या करना? तो अल्लाह ने दूसरा तरीका भी सिखाया है इल्म हासिल करने का। एक तरीका क्या है? पढ़ लिख कर इल्म हासिल करो। इक़रा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक, इक़रा यानी पढ़ो, पढ़ लिख कर इल्म हासिल करो इस्लाम का। और दूसरा तरीका क्या है इस्लाम सीखने का? इस्लाम के आमाल, नबी की मोहब्बत में सच्चे सच्चे और सही सही आमाल करने का दूसरा तरीका क्या है? उलमाए हक से सीखो। ये कहां सिखाया अल्लाह ने? सूरा नंबर 21 कुरान मजीद में, सूरह अंबिया है, उसकी आयत नंबर 7 पढ़ लीजिए। रब ने कहा फस अलू अहल जिक्री इन कुंतुम ला तालमून, अहले इल्म से सवाल करके इल्म हासिल कर लो उस चीज का जिस बारे में तुमको इल्म नहीं है। अगर अकीदे के बारे में जानकारी नहीं है तो उलमा से, अहले इल्म से सवाल करके इल्म हासिल कर लो। आमाल कैसे करना है रब को राजी करने के लिए आप नहीं जानते हैं, उलमा से सवाल करो और इल्म हासिल कर लो, ताकि अल्लाह रब्बुल आलमीन के फजलो करम में रहो और मौत के बाद जन्नत मिल जाए। मैं अल्लाह से दुआ करता हूँ, अल्लाह हम मुसलमानों को कुरान और हदीस पढ़ने की तौफीक दे, कुरान और हदीस का तर्जुमा और सही तफसीर पढ़ने की तौफीक दे, उलमाए हक की दोस्ती में रहने की तौफीक दे, उलमाए हक से इस्लाम की सही तालीमात सीखने की अल्लाह तौफीक दे, इस्लाम की सही तालीमात पर अमल करने की अल्लाह तौफीक दे हमको। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह दिन भर में कई बार तर्जुमे के साथ बोलने वाला बना दे अल्लाह हमको। दिन भर में सुबह शाम रात में हम ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह तर्जुमे के साथ बोलने वाले बन जाए, तर्जुमे को अच्छे से समझने वाले बन जाए और तर्जुमे के मुताबिक ही जिंदगी गुजारने वाले बन जाए। अल्लाह हमें तौफीक दे, आमीन। أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين اللهم من أرادنا وأراد بالمسلمين سوءا فأشغله بنفسه اللهم أهلك الظالمين بظلمهم اللهم أصلح أحوال المسلمين في فلسطين اللهم أصلح أحوال المسلمين في الشام اللهم أصلح أحوال المسلمين في العراق اللهم أصلح أحوال المسلمين في اليمن اللهم أصلح أحوال المسلمين في ميانمار اللهم أصلح أحوال المسلمين في الكشمير اللهم أصلح أحوال المسلمين في سريلانكا اللهم أصلح أحوال المسلمين في الهند اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا يا وهاب اللهم ألبسنا لباس التقوى وألزمنا كلمة التقوى وأمتنا حين ترضى اللهم نسألك جنة الفردوس ونعوذ بك من النار ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم